उठ गई बेटा? चलो स्कूल के लिए लेट हो रहा है। पापा आज तो संडे है ना। लगता है मेरा बर्थडे पापा को नहीं याद है, मम्मी को याद होगा। मम्मी चल जल्दी तैयार हो जा, स्कूल के लिए लेट हो रहा है ना। मम्मी आज संडे है ना। ओ चल ठीक है, तू बैठ के कार्टून देख, मैं पापा के लिए नाश्ता बना रही हूँ। मम्मी को भी नहीं याद। चलो प्रीति मैं जा रहा हूँ, ऑफिस के लिए लेट हो रहा है। ठीक है, ध्यान रखना। बाय बाबू। बाय पापा। प्रीति हाँ टिफिन लेके आओ तो। जानवी। हाँ मम्मी। जा बेटा, पापा को टिफिन दे आओ। हैप्पी बर्थडे टू यू।